बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूं सुहेल अहमद, बिज़ पॉइंट में खुशामदीद। तो व्यूअर्स, आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि अगर आप लोग पोल्ट्री फार्म का बिज़नेस स्टार्ट करने जा रहे हैं या फिर अगर जस्ट आप लोग सिंपल घर पे ही कोई छोटा सा फार्म या कुछ छोटे से कमरे में आप लोग चूज़े रखने जा रहे हैं, तो आप लोगों को कौन कौन सी बातें जो हैं वो जहन नशीन रखनी चाहिए ताकि आपको बाद में नुकसान ना उठाना पड़े। तो अगर तो आप बिल्कुल ही एक न्यू बिजनेस स्टार्ट करने जा रहे हैं और आपका फार्म जो है वो बिल्कुल नया है, यहाँ पे जो फार्म की बात कर रहा हूँ, आप देख लें कि अगर आप एक बिल्कुल बड़ा पोल्ट्री फार्म बना रहे हैं तो तब भी आपके ये काम आएंगी। अगर आप किसी छत पे किसी छोटे से कमरे में भी ये काम करने जा रहे हैं, किसी पिंजरे में भी काम करने जा रहे हैं, तब भी आप समझ लें कि मैं उसको फार्म ही बोल रहा हूँ। तो अगर आपका बिल्कुल ही एक न्यू स्टेप आप उठाने जा रहे हैं, तो आप लोगों ने क्या करना है कि स्टार्टिंग में ही जो आपका फार्म है उसको चूना वगैरह आपको मिल जाता है वो आप लोग मार लें, ताकि जो भी उस एरिए में आसपास वायरस होंगे वो उस चूने से ख़त्म हो जाते हैं और उसकी वजह से टेम्परेचर भी कुछ आपका अच्छा मेंटेन हो जाता है। देन उसके बाद जब चूना आपका सूख जाए तो उसके बाद आप लोगों ने करना क्या है कि जो लकड़ी का बूरा है या फिर आपको जो चावल का छिलका होता है वो आप लोगों ने कहीं ना कहीं से ले जाना है। उसका फ़ायदा क्या होगा कि जो ज़मीन से ठंडक होती है वो चूजे के पाँव को डायरेक्टली नहीं लगती और आपका वहाँ से जो ज़मीन से वायरस अगर कोई आ रहा है, कोई बीमारी आ रही है, तो वो कम से कम हो जाती है। अब वो लकड़ी का बूरा आपको थैला यहाँ से 300-400 रुपये के लगभग मिल जाता है, सम टाइम कम रेट में मिल जाता है। तो वो आप एरिया के लिहाज से डिपेंड करता है कि आप किस एरिया में रहते हैं। अगर आपके आसपास जो लकड़ी वगैरह की दुकानें बहुत ज़्यादा हैं तो फिर आपको सस्ता भी मिल सकता है, या फिर आप चावल का जो छिलका होता है वो भी नीचे डाल सकते हैं। जो भी आपके एरिया में सस्ता है वो आप लोग परचेज कर लें और वो आप लोग नीचे बिछा सकते हैं। अब ये थोड़ी बहुत आपको मेहनत करनी पड़ेगी, सर्वे करना पड़ेगा, देन उसके बाद आप ये सारा काम करेंगे। उसके बाद जो आपके फीडर और ड्रिंकर है, अब फीडर जो है जिसमें आप उनको चूज़ों को फीड वगैरह देते हैं, जो बाजरा वगैरह होता है वो सारा कुछ आप डालेंगे, और ड्रिंकर जिसमें आप पानी वगैरह डालेंगे, तो वो आपके एक मुनासिब मकदार में होने चाहिए ताकि चूज़े जो है वो बहुत ज़्यादा इकट्ठे ना हो। ऐसा ना हो कि आपके जो फीडर और ड्रिंकर है वो बहुत कम है, एक ही जगह पे 100-200 चूज़ा इकट्ठा हो रहा है खाने पीने के लिए, तो वो जब इकट्ठे होंगे एक दूसरे के ऊपर आएंगे तो नीचे वाले चूजे जो है वो दब जाते हैं और उनके मरने के चांसेस बहुत ज़्यादा हो जाते हैं। तो 40 से 50 चूज़ों के लिए ये जो आपको वीडियो में फीडर और ड्रिंकर नज़र आ रहे हैं, इस तरह के अगर फीडर और ड्रिंकर हैं तो फिर आपके 40 से 50 चूज़ों के लिए एक फीडर और ड्रिंकर जो है वो काफ़ी होता है। बट अगर 30 से 35 चूज़ों के लिए अगर आप लोग एक फीडर और ड्रिंकर रख लेते हैं तो बहुत ज़्यादा बेस्ट हो जाएगा। उससे आपके और जो है नुकसान का अंदेशा कम हो जाता है। तो ये अब आपके बजट पे भी डिपेंड करता है। तो फीडर और ड्रिंकर जितने ज़्यादा हो जाए उससे इतना मसला नहीं है, लेकिन कम नहीं होने चाहिए, ये आप लोगों ने लाजमी जहन में रखना है। क्योंकि कम होंगे चूज़ा आपका एक ही जगह पे 100-200 चूज़ा अगर इकट्ठा हो जाता है तो फिर आप खुद समझ सकते हैं कि 100-200 चूज़ा जब आपका इकट्ठा होगा तो नीचे चूज़े जितने भी होंगे वो उन पे बहुत ज़्यादा वेट आ जाएगा और वो दब जाएंगे। उसके बाद उनका उठना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है और वो आपका जस्ट आप लोग फीडर और ड्रिंकर की जो प्राइस है एक दफ़ा तो आप बचा रहे हैं, लेकिन उतना ही आपका चूज़ा जो है मरना स्टार्ट हो जाएगा। अगर मरेगा नहीं भी तो वो सुस्त हो जाएगा, उसके अलावा वो फीड अच्छी तरह नहीं कर पाएगा। अगर वो ज़िंदा रहा भी तो ऐसा कोई फीड बहुत ज़्यादा खा नहीं पाएगा तो फिर उसका वेट बहुत ज़्यादा नहीं होगा, तो आपको नुकसान अल्टीमेटली होना ही होना है। तो इसलिए आपके फीडर और ड्रिंकर जो है ना वो एक मुनासिब मकदार में लाजमी होने चाहिए। देन फीडर और ड्रिंकर जो आप लोग लाएंगे तो उनकी अच्छी तरह पहले सफाई कर लें। सफाई करने के बाद उसके बाद आप लोगों ने चूज़ों के दरमियान वो रखने हैं। तो ट्राई करें कि वो फीडर और ड्रिंकर आपके न्यू ही आप लोग लें, किसी पुराने फार्म से किसी पुरानी जगह से अगर आप लेके आएंगे। अगर तो आपका अपना ही पहले फार्म था तो फिर आप धो के, क्योंकि उसी फार्म में दोबारा वो बीमारियां जो हैं ऐसे बहुत ज़्यादा असर नहीं करती। अगर आप किसी न्यू जगह से ला रहे हैं तो उस किसी दूसरे एरिया में बीमारियां किसी और तरह की एग्जिस्ट कर रही होती हैं, तो वो बीमारियां इट मीन्स कि आप फीडर और ड्रिंकर के साथ अपने फार्म में भी ले आएंगे। तो इसलिए अगर आप बिल्कुल न्यू हैं तो फिर आप लोग कोशिश करें कि आपके फीडर और ड्रिंकर भी न्यू होने चाहिए। किसी नई जगह से परचेज करें, दैन उनकी अच्छी तरह सफाई करें और दैन वो चीज़ों के दरमियान रखें, तो आपके जो नुकसान हैं वो चांसेस बहुत ज़्यादा कम हो जाते हैं।
देन सर्दी और गर्मी के हिसाब से आप लोगों ने लाजमी बंदोबस्त कर लेना है। ऐसा ना सोचें कि जब बारिश होगी उस वक्त देखा जाएगा, जल्दी जल्दी हम लोग कुछ ना कुछ बंदोबस्त कर लेंगे। आपके बंदोबस्त करते करते चूज़ा जो है बीमार हो चुका होता है, और एक दफ़ा चूज़ा जब बीमार हो जाता है तो फिर उसको संभालना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। उसके बाद आप टेम्परेचर को अगर मेंटेन कर भी लेते हैं तो चूज़ा जब बीमारी एक दफ़ा लग जाएगी तो फिर उस बीमारी को ख़त्म करना मुश्किल हो जाता है। आप एक चूज़े में बीमारी को ख़त्म करेंगे, दूसरे चूज़े में वो बहुत ज़्यादा फैल चुकी होगी, उस चूज़े से दोबारा पहले चूज़े में बीमारी आ जाएगी। तो इसलिए सर्दी और गर्मी के मौसम के लिहाज से आपने पहले ही बंदोबस्त करके रख लेना है कि अगर फ़र्ज़ किया बारिश होती है तो हम लोगों ने इस फार्म के अंदर बारिश को नहीं आने देना, वो पहले से आप लोगों ने बंदोबस्त करके रखा हुआ होना चाहिए। या फिर अगर सर्दी है तो आप लोगों ने हीटर या अंगीठी का बंदोबस्त पहले से किया होना चाहिए। टेम्परेचर को मेंटेन आप लोगों ने लाजमी करना है। अगर गर्मी है तो हवा की आमदोरफ्त कैसे होगी वो आप लोगों ने पहले से देख लेना है, ताकि हबस नहीं हो फार्म के अंदर। अगर हबस होगी तो दैन भी चूजे का सांस रुकेगा, और उसके बाद सांस की बीमारी भी उसको लग सकती है और उसके मरने के चांसेस बहुत ज़्यादा हो जाते हैं। अब टेम्परेचर आप लोगों ने कैसे चेक करना है? टेम्परेचर चेक करने के लिए आपको थर्मामीटर मिल जाता है। थर्मामीटर आप वो जो डिवाइस होती है वो आप अपने रूम में रखेंगे, अपने फार्म में रखेंगे, तो वो आपके फार्म का जो टेम्परेचर होगा वो आपको बताता रहेगा कि इस वक्त आपका टेम्परेचर क्या है। तो जो बेस्ट टेम्परेचर है वो 32 डिग्री सेंटीग्रेड से लेकर 34 डिग्री सेंटीग्रेड के दरमियान रहना चाहिए। ना इससे बहुत ज़्यादा कम हो, ना इससे बहुत ज़्यादा होना चाहिए। अदरवाइज सर्दी अगर कम होगा तो सर्दी हो जाएगी, और अगर ज़्यादा होगा तो गर्मी बहुत ज़्यादा हो जाएगी। देन उसके अलावा आप लोग टेम्परेचर को मेंटेन करने के लिए हीटर लगाएंगे, अंगीठी लगाएंगे। अगर वो फ़िलहाल अफोर्ड नहीं कर सकते तो आप लोग जो बल्ब होते हैं वो भी आप लोग लगा सकते हैं। तो जो ये एनर्जी सेवर के बल्ब हैं ये लगाने का फ़ायदा नहीं होगा, जैसे रोशनी ही होगी, आपका जो हीट है वो डेवलप नहीं होगी। तो आप लोगों ने जो ये आपके पास 60 वाट्स 100 वाट्स के जो बल्ब मिलते हैं, जो येलो लाइट्स वाले होते हैं, ये बल्ब लगाने हैं। इससे क्या होता है कि आपकी जो हीट जो है वो प्रोड्यूस होती है, और उससे आपका टेम्परेचर जो है कुछ ना कुछ बेहतर हो जाता है। तो अब इन बल्ब के दरमियान फासला कितना होगा वो आप लोगों ने, जितने भी वाट का बल्ब है, लाइक 100 वाट का बल्ब है थोड़ा फासला ज़्यादा होगा, 60 वाट का बल्ब है तो थोड़ा फासला कम होगा। तो वो आप लोगों ने वाट के हिसाब से देख लेना है कि फासला कितना होना चाहिए, और एक मुनासिब आपकी लाइट जो है वो हर जगह पे पड़नी चाहिए। अदरवाइज आपकी जहाँ पे लाइट बहुत ज़्यादा होगी वहाँ पे चूज़ा इकट्ठा होगा, तो फिर आपके लिए वही मसला होगा कि चूज़ा इकट्ठा होगा तो मरने के चांसेस बहुत ज़्यादा हो जाते हैं। तो हर जगह पे एक मुनासिब मिकदार में आपकी लाइट भी होनी चाहिए, अंधेरा नहीं होना चाहिए। स्टार्टिंग में जो है वो आपको चूज़े को जो लाइट है वो 21 से 22 घंटे तक लाइट उसको चाहिए होती है। तो 21 से 22 घंटा इट मीन्स कि आपका पूरा दिन ही बन जाता है। जस्ट 1-2 घंटे आप लोगों ने लाइट को ऑफ रखना है। वो भी अगर आप ना ऑफ ना रखें, जस्ट थोड़ी लाइट को मध्यम कर दें ताकि चूल्हा जो है वो सो जाए, या रेस्ट करना चाहे तो रेस्ट कर ले। लेकिन रेस्ट करते हुए आप लोगों ने लाजमी ध्यान रखना है कि चूज़ा जो है सेपरेट होना चाहिए। सारा इकट्ठा चूज़ा होकर जब रेस्ट करेगा तो फिर आपके चूज़े जो है जब वो उठेंगे तो बहुत ज़्यादा चूज़े उठ नहीं पाएंगे, क्योंकि वो दब चुके होंगे नीचे। तो इसलिए ये चीज़ें लाजमी ध्यान में रखनी है। तो अब चूज़ों के बारे में डिटेल के साथ मैं मुख्तलिफ वीडियोज़ में बताता रहता हूँ, उसके चैनल सब्सक्राइब करके रखें ताकि आपको फ़ायदा होता रहे। इसके बाद आप लोगों ने जो फार्म के अंदर जूते यूज़ करने हैं वो आपके एक सेपरेट जूते होने चाहिए, इलादा जूते होने चाहिए। वो आप लोगों ने बाहर किसी जगह पे यूज़ नहीं करने। जब फार्म के अंदर आए जूते चेंज कर लें, किसी एक मुनासिब जगह पे अपना जूता उतारें, और उसी जगह पे ही जो भी आपको मेहमान आता है वो भी वहाँ पे जूता उतारे, और उसके बाद फार्म के अंदर आए, ताकि फार्म से बाहर की जो बीमारियाँ हैं वो फार्म के अंदर नहीं आनी चाहिए। तो फार्म के अंदर आप लोगों ने जो जूता है वो सेपरेट यूज़ करना है। हर बंदे को अलग-अलग जूते दें जो भी आपके फार्म के अंदर आए। तो ये कुछ चीज़ें जो है एहतियात आप लोगों ने लाजमी करनी है ताकि आपके चूज़े में जो है वो बीमारियां के जो अटैक हैं वो कम से कम हो। देन उसके बाद फार्म की सफाई का आप लोगों ने लाजमी ख्याल रखना है। फार्म में गंदगी नहीं होनी चाहिए, इन्वायरमेंट अच्छी होनी चाहिए, वहाँ पे बहुत ज़्यादा बदबूदार एरिया भी नहीं होना चाहिए। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें आप लोगों ने लाजमी ख्याल रखना है। जितनी आपकी वहाँ पे गंदगी होगी आपकी बीमारियाँ ज़्यादा अटैक करेंगी, वहाँ पे वायरस ज़्यादा अटैक करेंगे और चूज़ा बीमार हो जाएगा। तो जो छोटी सी आपकी मेहनत से, लाइक उसकी सफाई से आपका फार्म में सफाई बेशक आप खुद कर लें, बेशक कोई बंदा रख लें, तो बंदा भी रखेंगे तो आपको 5-10 हज़ार में वो बंदा, जैसे अगर आपने सफाई के लिए रखा हुआ है तो आपको वो 5 हज़ार में मिल जाता है। तो वो आप जस्ट उसको कहते हैं कि 2-3 दिन के बाद आए फार्म की सफाई कर जाए,
तो वो 4-5 हज़ार की वजह से आपके बहुत ज़्यादा चूज़े जो है मरने से बच जाएंगे। अदरवाइज़ आप लोगों ने जो बंदा रखा हुआ है, जो चूज़ों की रखवाली के लिए बंदा रखा हुआ है या चूज़ों की देखभाल के लिए, अगर आप खुद काम करें तो फिर खुद भी सफाई करनी पड़ेगी, ठीक है। तो थोड़ा बहुत काम खुद आपको करना पड़ता है, अदरवाइज़ बिजनेस जो है वो छोटे लेवल से ही बड़े लेवल तक जाते हैं। तो ये सारे काम आपको खुद भी करने पड़ेंगे। अगर आपने बंदे रखे हैं तो बंदों से फिर करवाने पड़ेंगे, प्रॉपरली आपको देखना पड़ेगा। ऐसा नहीं है कि जस्ट आप एक दफ़ा इंस्ट्रक्शन दे के चले जाएं, उसके बाद आप महीने बाद आएँ और देखें जी तो काम हो रहा है नहीं हो रहा, वल्लाह आलम हो रहा है नहीं हो रहा। तो ये सारी चीज़ें आप लोगों ने लाजमी प्रॉपरली देखनी है। देन आपकी जो डेथ रेशियो है, चूज़ों की डेथ रेशियो वो कम होगी। अदरवाइज फिर एक दफ़ा इन बीमारी आ जाए तो उसके बाद इनको संभालना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। देन फार्म में बारिश या सर्दी से बचने के लिए जो आप थरपाल या प्लास्टिक वगैरह यूज़ करते हैं खिड़कियों के बाहर, तो वो आपने खिड़की से बाहर ही लगाने हैं, उसको खिड़की के अंदर की तरफ नहीं लगाना। आप खिड़की के अंदर की तरफ लगाएंगे तो उसके दो नुकसान हो सकते हैं। एक तो वो जो प्लास्टिक आप लोग लगाएंगे उसको चूज़ा ख़राब करेगा, उससे आपका प्लास्टिक भी ख़राब होगा और जो आपका चूज़ा है वो भी बीमार हो सकता है, क्योंकि वो प्लास्टिक को थोड़ा सा करके खाता रहेगा तो आपका चूज़ा जो है बीमार होगा। देन दूसरा नुकसान क्या है कि आपके बारिश का जो पानी है वो खिड़की से अंदर आके प्लास्टिक पे आके रुकेगा और वो नीचे बह के आपके फार्म के अंदर पानी आ जाएगा। तो पानी आपका फार्म के अंदर कभी भी नहीं आना चाहिए, ठीक है। आपकी जो जगह है, जो चूज़ों वाली जगह है, वो आपकी गीली नहीं होनी चाहिए। जब भी वो ज़रा सी भी उसमें नमी आएगी तो इट मीन्स कि आपका चूज़ा जो है अब वो लाजमी बीमार होगा ही होगा, उसको फिर बचाना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। तो आपका जो एरिया है, जिस जगह पे आप लोगों ने चूज़े रखे हुए हैं, उस एरिया की आप लोगों ने बहुत ज़्यादा हिफाजत करनी है। तो ये कुछ चीज़ें थी जो कि आप लोगों ने फार्म बनाते हुए या कोई भी न्यू सेटअप बनाते हुए आप लोगों ने लाजमी देखभाल करनी है। आप लोगों ने लाजमी इन चीज़ों को जहन नशीन रखना है, पहले से इन चीज़ों पे तैयारी कर लें ताकि जब चूज़ा आप लोग ले के आएँ तो फिर अफरा तफरी का शिकार ना हो। कोई ज़रा सा मसला आता है, मौसम में चेंजिंग आती है तो आप लोग अफरा तफरी का शिकार हो जाएंगे कि अब हम लोग कैसे इसको संभालें। इसके अलावा चूज़ा जब आप लोग ले आएंगे तो चूज़े के लिए आप लोगों ने क्या क्या एहतियात करनी है, चूज़ा कैसे लाना है, उसके लिए मैं ऑलरेडी वीडियो पहले बना चुका हूँ। वो आप लोग चैनल पे जाके देख सकते हैं। यहाँ पे आपको लिंक भी शो हो रहा होगा, आप लोग डिस्क्रिप्शन में जाके लिंक पे क्लिक करके वो इंस्ट्रक्शन भी देख सकते हैं कि आप लोग चूज़ा कैसा लाएंगे तो आपको नुकसान जो है कम से कम होगा। तो इसी तरह की यहाँ पे मज़ीद वीडियो मैं अपलोड करता रहता हूँ पोल्ट्री फार्म से रिलेटेड, मुख्तलिफ ऑनलाइन ऑफलाइन बिजनेस से रिलेटेड। तो चैनल को इसलिए सब्सक्राइब करके रखें। चैनल सब्सक्राइब करने का फ़ायदा क्या होगा कि जो भी न्यू वीडियो मैं अपलोड करूँगा उसका नोटिफिकेशन आपको उसी वक्त मिल जाया करेगा और आप उसी वक्त वो वीडियो देख सकेंगे। तो वीडियो इंशाल्लाह लाजमी मालूमाती होगी, आपके काम की होगी। अगर आपको लगे कि ये वीडियो मेरे काम की नहीं है तो फिर आप चैनल को अनसब्सक्राइब कर सकते हैं। ऐसा कोई पैसा नहीं लगना आपका। सब्सक्राइब करना भी बिल्कुल फ्री है और अनसब्सक्राइब करना भी बिल्कुल फ्री है। तो इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट किसी और टॉपिक के साथ, नेक्स्ट किसी और वीडियो के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।